નમસ્તે, હું આદર્શ છું. વેલકમ ટુ આદર્શ એજ્યુકેશન સોસાયટી. Hello children, Standard 1st, Subject English. Today we will start our new lesson. It is Unit 4. Once I saw a little bird. Now let's start. Hello children, how are you all? Standard 1st, Subject English. Today we will learn Unit 4. Once I saw a little bird, right? Little bird. Okay. On the previous video, we had learned how to trace peacock picture, right? With help of A to Z, right? Okay. तो बच्चों आज हमें कुछ न्यू सीखना है ना बच्चों? Okay. Can you see the picture of here? यहाँ पे बोर्ड पे किसका पिक्चर ड्रॉ किया है मैंने? हाँ, स्टार. आपको बहुत पसंद है ना स्टार? रियली? मुझे भी बहुत पसंद है. तो बहुत हम अच्छा वर्क करते हैं और बहुत ही गुड हैंड राइटिंग करते हैं और होमवर्क प्रॉपरली करते हैं. तो मैडम हमें क्या देते हैं? स्टार. वेरी नाइस. तो आज आपको स्टार सीखना है, कैसे ड्रॉ करते हैं स्टार. चलो ट्राई करते हैं, राइट? ओके. तो यहाँ पे फर्स्ट we will read the heading of it, right? Okay. Trace over the dotted lines and letters. Okay. Now color the star. तो यहाँ पे आपने देखा होगा कि स्टार की आसपास डॉटेड लाइन है, राइट? तो जैसे ही आप ये स्टार की आसपास जो अराउंड में डॉटेड लाइन है उसे आप ट्रेस करोगे तो हमारा स्टार कंप्लीट हो जाएगा, राइट? तो चलो बच्चों अब पहले हम स्टार्ट करते हैं, राइट? प्लीज टेक आउट योर पेंसिल एंड इरेजर, राइट? एंड देन स्टार्ट ट्रेसिंग विथ डॉटेड लाइन. ओके. तो यहाँ पे आपको दिख रहा है डॉटेड लाइन है. तो चलो अब हम ट्रेसिंग स्टार्ट करते हैं फ्रॉम हियर. तो पहले हमें ऐसे स्लैंटिंग लाइन बनानी है, राइट? ओके. देखो हो गया ना. नाउ यू हैव टू डू स्लीपिंग लाइन. ओके. तो यहाँ से हम स्लीपिंग लाइन ड्रॉ करेंगे. ओके. फिर आपको डाउन साइड, अप नॉट डाउन, डाउन की साइड आपको ऐसे स्लैंटिंग लाइन बनानी है. ओके. तो हमारा थोड़ा सा स्टार तो बन गया, राइट? हाँ. नाउ लेट्स स्टार्ट वन मोर लाइन. अब तो आप इजीली कर सकोगे, राइट? ओके. डू फास्ट विथ मी. जल्दी जल्दी. कौन जल्दी करता है? मैडम जल्दी करते हैं या फिर आप करते हो? लेट्स सी इट, राइट? ओके. नाउ आवर स्टार इज गोइंग टू कंप्लीट. चलो ट्रेसिंग कंप्लीट हो गई बच्चों. वेरी नाइस. नाउ लास्ट लाइन, स्लैंटिंग लाइन अब आ रही है. And our star is complete. Yes. कितना अच्छा सा स्टार बन गया, राइट? तो अब आपको स्टार आ गया ना, कैसे बनाते हैं? You know it, how to make? Okay. तो अब आप भी स्टार बना सकते हो. Okay children, can you see inside the star? स्टार के अंदर क्या दिख रहा है आपको? कुछ तो है. तो वहां पे एक अल्फाबेट का, स्मॉल अल्फाबेट का लेटर है. लेट्स स्टार्ट ट्रेसिंग. जैसे ही आप ट्रेस करोगे तो आपको पता चल जाएगा ये कौन सा लेटर है, राइट? ओके. तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि एरो की लाइंस है. देखो यहाँ पे डाउन साइड और यहाँ पे कर्व से नीचे डाउन आना है. तो फर्स्ट यू हैव टू डू स्टैंडिंग लाइन. ओके. देन आपको ऐसे एरो को फॉलो करना है. यू हैव टू फॉलो एरो. देखो नाउ. Wow! Which letter is this? M, right? Yes, this is M. Wow! तो अब हमें स्टार भी बनाना आ गया और स्मॉल लेटर M ट्रेस करना भी आ गया. Very nice. Our M is complete. In your textbook there are more stars, right? आपने देखा होगा 5 stars है. कितने stars है ना 5 stars? Yes. तो मैंने आपको 1 स्टार तो बनाना सिखा दिया. अब नेक्स्ट 4 स्टार्स आप अपने आप कर लोगे ना. वेरी नाइस. विथ ट्रेसिंग द डॉट्स, राइट? और यहाँ पे हमारे पास अल्फाबेट्स हैं. P,
Q, N, T and M तो हमने कंप्लीट कर लिया. Now let's trace more letters, right? अब देखते हैं कौन से लेटर्स हैं हमारे पास और हम उसकी ट्रेसिंग स्टार्ट करते हैं, right? Okay. Now here you can see it is, which is letter P. Very good. तो चलो first thing you have to follow this arrow. यहाँ पे आपको arrow दिख रहा है, right? तो आपको इस arrow को फॉलो करना है, तभी आप बहुत ही अच्छी तरह से ट्रेसिंग कर सकते हो, right? Okay, now let's start tracing. First you have to do standing line. Very nice. And then half circle. Now our P is complete. Very nice. Now same thing you have to do at Q. Small Q, right? This is a small Q. First you have to do standing line. Okay? फिर आपको यहाँ से ऐसे करना है, right? Okay. And then आपने जैसे P की तरफ आपने हाफ सर्कल बनाया था, ऐसा ही आपको उल्टा करना है, right? Wrong side में. Now our Q is complete. Now we had completed M, P, Q. Very good. देखा हमारा ये complete हो गया. Now let's start N. First we will do standing line, right? And then we will do, you have to follow arrow. Very nice. देखा आपने N भी हमारा complete हो गया. And then next, now let's see which letter is this. You have to follow this arrow. Wow, T is also complete. Now we had completed M, N, P, Q, T. Very nice. तो आपने भी कंप्लीट कर लिया आपके 5 स्टार्स. Yes, 5 स्टार्स में 5 लेटर्स है. You have to complete 5 letters, right? और आपको स्टार्स भी बनाने हैं, लेटर्स भी कंप्लीट करने हैं ट्रेसिंग करके, और कलर. नाउ कलर द स्टार्स. यस, यू वांट टू कलर इट. आपको कलरिंग पसंद है ना? यस, तो बहुत अच्छी तरह से क्लीन कलर करना. पहले आपको आउटलाइन करनी है, आउटलाइन के बाद अंदर इनसाइड, बाहर नहीं जाना चाहिए, इनसाइड आपको कलरिंग करना है, राइट? और बहुत ही नीट एंड क्लीन वर्क होना चाहिए, राइट? नीट एंड क्लीन वर्क जिसका होता है उसे क्या मिलता है? स्टार, राइट? स्टार मिलता है बच्चों. यस, ओके. नाउ एंजॉय योर ट्रेसिंग and coloring in this activity, right children? Now children, let's see our next activity, right? It is say these words aloud and talk about the pictures, right? Then take the right color. Okay? तो बच्चों यहाँ पे आपने देखा होगा मैंने आपके लिए थोड़े से वर्ड्स राइट डाउन किए. आपकी बुक में ऑलरेडी है पिंक बॉक्स में, राइट? देयर आर न्यू वर्ड्स, राइट? ओके, फर्स्ट वी विल से अलाउड दिस वर्ड्स. Okay, now first look the number 1 word. R-O-O-F, roof. Say aloud. R-O-O-F, roof. Now what is the meaning of roof? Can you tell me? Okay, जो घर होता है, घर की जो छत होती है उसे कहते हैं roof, right? घर की छत को roof कहते हैं. Now next is D-O-O-R, door. D-O-O-R, door. Now what is the meaning of door? Do you know? Yes, of course we know. Door मतलब दरवाजा. हम दरवाजा बंद करते हैं ना? Yes, तो उसका मतलब होता है door. What we will see? W-I-N-D-O-W-S, windows. One more time children. W-I-N-D-O-W-S, windows. What is the meaning of windows? Yes, खिड़कियाँ, राइट? खिड़कियाँ होती है ना. विंडो होता तो वन खिड़की. यहाँ पे क्या है? विंडोज मतलब 1 से ज्यादा, 1 and more than 1. It means windows, right? Okay, now next is W-A-L-L-S, walls.
WALLS, walls. Now can you tell me the meaning of walls? Yes, वॉल का मतलब होता है दीवारें, दीवार होती है ना. यस, तो वॉल्स का मीनिंग होता है दीवार. ओके. FLOOR, फ्लोर. FLOOR, फ्लोर. नाउ फ्लोर का मीनिंग क्या होता है बच्चों? यस, हम नीचे जमीन होती है ना, हाँ फर्श, उसका मीनिंग होता है फ्लोर. ओके. PLANTS, plants. PLANTS, plants. Now you know it, right? Plants का मीनिंग है छोटे छोटे पौधे, right? ट्री नहीं, plants. छोटा सा, छोटा छोटा होता है, उससे कहता है plants. DUSTBIN, dustbin. DUSTBIN, dustbin, right? Okay, dustbin जिसमें हम कचरा डालते हैं, right? उसे कहते हैं dustbin. So first we will say all the words with loudly. Say aloud, right? Okay, now let's start. Roof. Say roof. Very good. Door. Door. Windows. Windows. Walls. Walls. Floor. Floor. Plants. Plants. Dustbin. Dustbin. Very good children. आपने बहुत अच्छे से इस वर्ड्स को loudly say aloud, right? आपने बहुत ही अच्छी तरह से loudly बोला है, मुझे बहुत अच्छा लगा. Now let's do more activity in this, right? अभी नीचे आपने देखा होगा एक ब्यूटीफुल सा हाउस का पिक्चर है, तो नेक्स्ट हमें वो कंप्लीट करना है, राइट? ओके, नाउ लेट्स डू इट. ओके चिल्ड्रन, नाउ यू कैन सी द पिक्चर ऑफ द हाउस इन योर बुक, राइट? आपने देखा है पिक्चर, यहाँ पे हाउस का पिक्चर है. तो आपको क्या करना है? यू हैव टू रीड द सेंटेंसेस एंड यू हैव टू सी विच कलर इज दैट, राइट? आपको पहले सेंटेंस रीड करना है, फिर आपको पिक्चर में देखना है कौन सा कलर वहां पे है, फिर हमें यहाँ पे टिक करना है. ओके, इट इज वेरी इजी, राइट? तो आप तो ऐसे जल्दी से कर लोगे. ओके, नाउ लेट्स स्टार्ट रीडिंग. ओके, फर्स्ट इज द रूफ इज पिंक और ब्लू. चलो बच्चों पिक्चर में देखो. ओके, लेट्स फाइंड रूफ. रूफ मैंने क्या कहा था? छत, घर की छत ऊपर टॉप में, राइट? तो रूफ का कलर कौन सा है? पिंक है या फिर ब्लू है? पिंक, राइट? चलो अब हमें मिल गया. तो यू हैव टू टिक हियर ऐसे. पिंक कलर राइट है, तो हमें क्या कहना? द रूफ इज पिंक, फुल स्टॉप. ओके, हो गया ना? नाउ नेक्स्ट वी विल सी द वॉल्स आर येलो और रेड. नाउ लुक एट द पिक्चर. वॉल्स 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 का मीनिंग क्या होता था? दीवारें. वेरी गुड. चलो दीवारें कौन से कलर की है? रेड है या फिर येलो है? यस, इट इज येलो. तो हमें क्या करना है? यहाँ करूँ टिक. येलो, यस, YELLOW, येलो. तो हमारी 2 sentences complete हो चुकी. वेरी नाइस चिल्ड्रन. नाउ लेट्स लुक अवर नेक्स्ट सेंटेंस. द विंडोज आर ग्रीन और ब्राउन. चलो विंडोज कौन से कलर की है? खिड़कियां ग्रीन है या फिर ब्राउन है? देखो देखो. यस, इट इज ब्राउन. द विंडोज आर ग्रीन और ब्राउन. ब्राउन, तो हमें ब्राउन के ऊपर टिक लगाना है. BROWN, ब्राउन. वेरी नाइस. तो हमें 1, 2 and 3 sentences complete कर लिए. Now next, the door is blue or grey. Door. Yes. Which color? Blue. Very good. चलो blue कहाँ है?
We got it. B-L-U-E, blue. The door is blue, full stop. Very nice. We had completed our 4 sentences. Now let's look at our next sentence, right? Now children, let's look at next sentence. The dustbin is pink or green? Okay children, look at the picture and please tell me which color of dustbin there is. वहाँ पे डस्टबिन कौन से कलर का है? चलो बुक में देखो. ग्रीन है, पिंक है. यस, इट इज पिंक. तो हमें क्या करना है? PINK, पिंक पे हमें टिक करना है, राइट? ओके, नेक्स्ट. द प्लांट्स आर ग्रीन और ऑरेंज. प्लांट्स, छोटे छोटे जो प्लांट्स है ना, हाँ. तो चलो देखो प्लांट्स कौन से कलर के हैं? ग्रीन है या फिर ऑरेंज है? ओके, तो ग्रीन है, राइट? ओके, तो यहाँ पे हम टिक लगाएंगे. GREEN, ग्रीन. ओके, वेरी नाइस. नाउ नेक्स्ट इज द फ्लोर इज ग्रे और ब्राउन. द फ्लोर इज ग्रे और ब्राउन. फ्लोर, नीचे की जमीन, फर्श, कौन से कलर का है? ग्रे है, ब्राउन है. देखो पिक्चर में देखो. यस, इट इज ग्रे, राइट? GREY, grey. You have to tick grey color, right? Okay, we had completed our 3 sentences in this. Okay, the dustbin is pink, full stop. Very nice. The plants are green, full stop. The floor is grey, full stop. Very nice. तो हमने सारे कंप्लीट कर लिए सेंटेंस, राइट? ओके, नाउ यू कैन सी यू हैड कंप्लीटेड लाइक दिस. आपने कंप्लीट कर लिया, टिक मार्क लगा लिए सब. वेरी नाइस. चलो अब आपको ये स्पेलिंग्स रीड करने हैं, राइट? से अलाउड एंड यू हैव टू कंप्लीट दिस सेंटेंसेस विद टिक मार्क, राइट? ओके, नाउ in this video we had completed our unit 4 poem once I saw a little bird, right? तो यहाँ पे हमारा ये यूनिट और इसकी पोयम once I saw a little bird complete होता है, right children? I hope you enjoy this poem. Thank you for joining us.